अब ये हूँ मैं अक्षनुल, ये है सान्विका मोइल, ये है आराध्या। आज हम करने बना रहे हैं कैंप फायर। हमने बताऊं एक और वीडियो इसमें कैंप फायर की डाली थी, हमने आपको बताया भी था कि हम एक और भूतिया मूवी लाएंगे, मतलब वीडियो में भूत, हाँ चैनल बनाएंगे और वहाँ पर भूत होंगे, भूतिया वीडियो होंगे, वहाँ पर भूतिया वीडियो होंगे। यहाँ पे चलो आग जलाते, आग जल गई, बहुत सारे पत्ते डाले मैंने, मुझे डर लगता है। मैं आग जलाती, हाँ चलो मैं आग जलाती, चल गई दूर आओ, हाँ चलो दूर दो, पत्ते लाता हूँ, पत्ते लाता हूँ, चलो रात भी चलो हमारे कैंप फायर के अंदर चलो, कैंप फायर के अंदर चलो, भागो जल्दी से, कैंप फायर के अंदर चलो, भूत आया, भागो अंदर भूत है, भागो चलो आग जला लो। हाँ भूत भाग गया, भूत भाग गया। हाँ चलो चलो मैं खाने के लिए तलाश में जाता हूँ। हाँ जल्दी से, चलो मैं तब तक खाने का वो रेडी करती हूँ जिसके ऊपर लटका। ये दो मैंने खाने के लिए थोड़ी चेरीज ला दी, इसमें सेके और कुछ लाता हूँ मैं खाने के लिए, और मैं भी भैया के साथ। चलो अब ये सेकती हूँ मैं, सीख रहा है,
इन्फॉर्मेशन मिल जाए और कमेंट भी करना, कैसी बात है, बेल आइकन भी जला देना, बेल आइकन पर रखना, कभी मत छेड़ना।